Hello बच्चों, let's read this question. The question says write a short note on synaptic nodes. तो इस क्वेश्चन में हमें डिस्कस करना है अबाउट दी सिनेप्टिक नोड्स. तो सबसे पहले बात करें यहाँ पे अगर हम की कॉन्सेप्ट की, तो जो की कॉन्सेप्ट इस क्वेश्चन में यूज किया गया दैट इज सिनेप्टिक नोड्स. सिनेप्टिक नोड्स. तो सिनेप्टिक नोड्स क्या होते हैं? सिनेप्टिक नोड्स ऑल्सो नोन एज सिनेप्टिक टर्मिनल्स और सिनेप्टिक क्लेफ्ट्स. सिनेप्टिक टर्मिनल्स और सिनेप्टिक क्लेफ्ट, ये क्या होते हैं? बेसिकली न्यूरॉन एंडिंग्स होते हैं विच आर इम्प्लीकेटेड इन द ट्रांसफर ऑफ न्यूरल स्टिमुलेंट्स. जो न्यूरो ट्रांसमीटर्स होते हैं इनकी वेसिकल ये बाइंड करते हैं दी न्यूरो ट्रांसमीटर, जो कि होता है कहाँ पे? द न्यूरो ट्रांसमीटर इन दी वेसिकल ये बाइंड करते हैं विद दी सिनेप्टिक टर्मिनल्स एंड देन ये क्या करते हैं? रिलीज करते हैं केमिकल जो कि उनमें कंटेंट होता है. ना जो केमिकल है ये रिएक्ट करता है विद दी पोस्ट सिनेप्टिक मेम्ब्रेन. सिनेप्टिक मेम्ब्रेन के साथ रिएक्ट करता है एंड कॉज करता है मेम्ब्रेन पोटेंशियल टू चेंज एंड कॉजिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल टू चेंज. नेक्स्ट थिंग अबाउट सिनेप्टिक नोब्स, इसके जो सिनेप्टिक नोब्स होते हैं ये रेस्पॉन्सिबल होता है फॉर मीडिएटिंग दी फंक्शनल लिंक फंक्शनल लिंक between neurons as well as other cells in the body. Neurons as well as other cells in the body. एंड ये जो सिनेप्सिस होता है ये क्या होता है? ये रेस्पॉन्सिबल होता है फॉर कनेक्टिंग द एक्सोन्स एंड डेंड्राइट्स ऑफ द नेबरिंग न्यूरॉन्स एंड ये कंट्रोल करते द फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन जो कि अगर होता है बिटवीन द प्री सिनेप्टिक एंड पोस्ट सिनेप्टिक सेल. तो दिस इज ऑल अबाउट द synaptic nodes. I hope you understood it well. Best of luck.